2-4 दिन से गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो सुबह जागने के बाद हम लस्सी बनाने का काम करते हैं। तो हम लेते हैं दही, दही लेने के बाद उसमें एकदम चीनी और बर्फ़ और रुआवजा मिला के उसको लस्सी बनाने का उपयोग करते हैं। फिर हमारी लस्सी बनकर तैयार होती है, तो हम एक अपने गिलास में लेते हैं, उसको टेस्ट करते हैं। बाकी स्वाद एकदम बढ़िया था, गर्मी को ख़त्म करने लायक। अपना खेत जुतवाने अपने अंकल के पास पहुंच जाते हैं, उनके पास ट्रैक्टर है। फिर ट्रैक्टर लिवा के हम चल देते हैं खेत की तरफ। फिर थोड़ी देर हम भी ट्रैक्टर चला के देखते हैं, बाकी आनंद आता है ट्रैक्टर चलाने, नया ट्रैक्टर चलाने में। फिर हमारे खेत जुतते हैं। और हमारा मिनी ब्लॉग अच्छा लगे चैनल सब्सक्राइब करें।